नमस्कार, मेरा नाम विकास साबले, मैं बैंड्रा ईस्ट में रहता हूँ। 2 महीने से मुझे सर्दी खांसी थी और बहुत से इलाज किए, बहुत से दवाखाना गया, पर कुछ उसका मतलब कुछ हुआ नहीं। तो मेरे दोस्त सुनील गावड़े ने मुझे वीजीपी का सप्लीमेंट दिया, तो सिर्फ मैंने 2 दिन लिया, तो अभी मेरी तबीयत अच्छी है और मेरी बेटी खुशी है। उसको भी एक दिन पहले सर्दी खांसी हुई थी, तो उन्होंने भी एक ही टाइम लिया, तो उसको मतलब अच्छा मतलब रिज़ल्ट लगा। तो थैंक यू बीजेपी और थैंक यू सुनील गावड़े।